नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि स्लीप डिसऑर्डर ब्रीदिंग क्या होता है। तो आपके आजू बाजू में आपके माँ बाप या भाई बहन बहुत लोगों को देखा होगा कि कुछ लोगों को स्नोरिंग प्रॉब्लम, जो हम लोग खर्राटे मारना जो बोलते हैं, बहुत कॉमन है। हम ऐसा देखेंगे कि आपने भारत में कम से कम 30 या 40% लोग सोते समय पे खर्राटे मारते हैं। तो खर्राटे जो मारते हैं वो कितना अच्छा है और कितना खराब हो सकता है, हम उसके बारे में आज बात करेंगे। खर्राटे मारने मतलब होता क्या है। जैसे जैसे हमारा वजन बढ़ता है, हमारा उम्र बढ़ता है, उसके हिसाब से हमारे सांस की नली थोड़ी सी पतली होना चालू होता है। जिन लोगों का वजन थोड़ा सा ज्यादा होता है, इन लोगों में जो अपनी मान रहती है, अपना जो गर्दन है, गर्दन के ऊपर का जो फैट लेवल है वो बढ़ जाता है और उसके वजह से सांस की नली के ऊपर प्रेशर आ जाता है। सांस के नली के ऊपर जब प्रेशर आता है तो सांस की नली पतली होना चालू होती है और जैसा जैसा हम सांस अंदर और बाहर लेते हैं तो वो सांस का जो हवा है, वो हवा उसके साथ में घर्षण करके स्नोरिंग पैदा करता है या खर्राटे मारता है। तो खर्राटे क्यों आते हैं? जब भी आपकी सांस की नली पतली हो जाए। लेकिन ये जो सांस की नली पतली होने के बाद जो खर्राटे आते हैं तो आदमी खर्राटे मारते मारते सो जाता है। लेकिन होता क्या है, कुछ लोगों में, स्नोरर्स में या जो लोग खर्राटे मारते हैं, उनमें सडनली वो सांस की नली बंद हो जाती है। जब सांस की नली बंद हो जाती है तो हम सांस नहीं ले पाते हैं, तो बाहर का सांस बाहर और अंदर का सांस अंदर रुक जाता है। तो हमको ये समझना है कि हम सांस क्यों लेते हैं। हम एक्चुअली ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ते हैं। तो दोस्तों, आप यदि खर्राटे मारते मारते कोई सांस की नली बंद पड़ गई तो अंदर का कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाता है और ऑक्सीजन कम हो जाता है। तो जब भी ये कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाता है तो अपने ब्रेन में एक सेंसर होता है कि अपने शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड कितना है, और जैसे जैसे कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाता है और ऑक्सीजन कम होता है तो अपने ब्रेन का सेंसर आपको नींद से उठाता है, जो कि आपको समझ में नहीं आता है। उसको बोलते हैं सबकॉन्शियस इंटरप्शन ऑफ स्लीप। जब सबकॉन्शियसली हम नींद से उठते हैं तो होता ऐसा है कि हम सांस लेते हैं, सडनली जब सांस की नली उठ जाती है तो जब सडनली ऐसा आवाज आता है और पेशेंट जब भी वो सांस लेना चालू करता है तो सांस की नली जो बंद थी वो सडनली ओपन हो जाती है, और जो ओपन होने के बाद और आदमी सो जाता है और थोड़ा टाइम के बाद वो सांस की नली पतली होती है और बंद हो जाता है। इस सिलसिला रात भर होते रहता है। तो दोस्तों, ये समझ लो कि यदि आपके ब्रेन को ऑक्सीजन बराबर से नहीं मिलेगा तो आपका ब्रेन को अच्छा नींद नहीं पहुंचेगा, और ब्रेन को यदि अच्छा नींद नहीं पहुंच जाएगा तो अपना ब्रेन रात भर सोएगा नहीं। तो क्या हो जाएगा, अपने शरीर के अंदर के स्ट्रेस हार्मोन्स बहुत बढ़ जाएंगे, और शरीर के अंदर के स्ट्रेस हार्मोन बढ़ने की वजह से होता ऐसा है कि अपने शरीर में अलग अलग स्ट्रेस हार्मोन बढ़ने की वजह से बहुत लोगों को हार्ट का बीमारी, ब्लड प्रेशर का बीमारी, डायबिटीज का बीमारी, सेक्सुअल डिसफंक्शन का बीमारी, डिप्रेशन, साइकोसिस, बहुत सारे ऐसे नए नए बीमारी हो सकते हैं। तो ये होता कैसा है बीमारी? तो हमारे साथ में संतोष जी है। संतोष जी ऑटोमोबाइल इंजीनियर है। संतोष जी हमारे पास 1 साल पहले आए थे, और जब संतोष जी आए थे तो हमने उनको पूछा कि आपको क्या हो रहा है। तो हम संतोष जी से पूछेंगे कि ये स्लीप डिसऑर्डर ब्रीदिंग या स्लीप डिस्टर्बेंसेस होता क्या है। तो संतोष जी, मुझे बताओ कि आप जब 1 साल के पहले हमारे पास आए थे तो आपको होता क्या था, मतलब क्या तकलीफ होता था? सर, जब मैं आपको 1 साल पहले आपके पास आया था तो मेरा ये बीमारी ऐसे लग रहा था कि जब मैं कॉन्शियसली जागना चाहता हूँ तो वो जाग नहीं सकते थे, सोना चाहता तो भी सो नहीं सकते थे। लेकिन हमेशा एक मेरा माइंड एक सबकॉन्शियस में था कि अगर 2 मिनट में हम लोग मीटिंग के लिए बैठते हैं, कुछ कॉन्शियस सोचने के लिए 1 मिनट में 1 सेकंड में आंख बंद करता हूँ तो ऑटोमेटिक में सो जाता था, लेकिन सोना भी कोशिश कर रहा तो वो जागते थे। तो हमेशा मेरे को ऐसे लग रहा था कि मैं हमेशा एक नशे में घूम रहा हूँ, लेकिन मैं नशा करता ही नहीं है। लेकिन जो मेरा सबकॉन्शियस माइंड के हिसाब से जो ऑक्सीजन मिलता नहीं है, जैसे आपने बोला, इसकी वजह से मेरा फंक्शन है वो नहीं होता था। ऐसे भी होता था कि जैसे खाना खाते था प्लेट में बैठा, लेकिन आने के जो लेट होगा 2 मिनट होगा तो प्लेट लेके सो रहा हूँ। तो वो लेवल तक मेरा जो स्लीपिंग डिसऑर्डर है ना, वो बड़े लेवल तक बढ़ गया था। तो उसके लिए मैं आपको पहले बार 1 साल पहले आपको बताया था। तो मुझे एक चीज बताओ, जब आप नींद से उठते थे सुबह सुबह तो आपको कैसा लगता था पहले? सर, नींद से रात भर तो नींद होती ही नहीं थी। हाँ,
तो वही मैं सबकॉन्शियस माइंड पे उतना था, क्योंकि ऑफिस तो जाना जरूरी है। ओके। तो एक अर्जेंसी होती है कि एक इम्पोर्टेंट है, जब जाना इधर जाना है करके जाते थे। ओके। लेकिन वो फ्रेशनेस माइंड से उठना और जाना वो नहीं होते थे। नहीं होता था। दूसरा जी, सर दर्द होता था जो सुबह सुबह उठ के? सर दर्द भी होता था सर, लेकिन सर दर्द से ज्यादा ये होता था कि कोई कुछ सोचा, रात को याद किया था, कुछ किया था, वो कभी भी याद भी नहीं होते थे। आप जब मेरे पास पहले आए थे तो आपको थोड़ा ब्लड प्रेशर या डायबिटीज कुछ बढ़ा हुआ था? मेरे को थोड़ा सा डायबिटीज था, ब्लड प्रेशर इतना ज्यादा बढ़ नहीं थी। ओके। तो दोस्तों, हमने देखा कि जब संतोष हमारे पास आए थे तो उनको सुबह सुबह उठने के बाद नींद पूरी नहीं होना ये होता था, क्योंकि रात भर संतोष जी स्नोरिंग करते करते होता ऐसा था कि दिन रात का नींद पूरा नहीं होता था, तो दिन भर संतोष जी बैठे बैठे सो जाते थे। घर कंसंट्रेशन जो काम का था वो नहीं होता था, सर भारी होता था, और उनका जो लाइफस्टाइल था वो एकदम अच्छा नहीं था, उनको अच्छा नहीं लगता था। एकदम एक्टिव आदमी जो एक ऑटोमोबाइल का एक शोरूम को लीड करते थे, मैनेजर है संतोष जी, लेकिन लीड करते करते उनको बहुत तकलीफ होता था। तो हमने इनका एक स्लीप स्टडी किया। स्लीप स्टडी होता क्या है, एक सेंसर होते हैं। स्लीप स्टडी में हम लोग अलग अलग जगह पे सेंसर्स लगाते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि आपका ऑक्सीजन लेवल कितना है, आपका हार्ट का रेट कितना है, आप नींद बराबर सांस ले रहे हो कि नहीं। तो हम चेस्ट के ऊपर एक लीड लगा के देखते हैं कि सांस लेने के बाद चेस्ट फुल रही है या नहीं है। ये सब, आपका ब्लड प्रेशर कितना है, आप स्नोरिंग कर रहे हो कि नहीं। तो ऐसे अलग अलग सेंसर्स के साथ में हम आपको एक मशीन देते हैं, घर पे आपको लगाना है, और उसके बाद समझता है कि सही में ये आदमी के शरीर के अंदर ऑक्सीजन कितना कम था, ऑक्सीजन कम होने की वजह से नींद से कितना बार कम उठता था, या ब्लड प्रेशर बढ़ता था क्या, हार्ट रेट कम ज्यादा होता था क्या। ये सारी चीजों का डेटा हमको एक रिपोर्ट में मिलता है। और संतोष जी का हमने स्लीप स्टडी किया, और संतोष जी का वो स्लीप स्टडी पॉजिटिव आया, तो हमने इनको स्लीप एपनिया सिंड्रोम ऐसा डिसीज है करके बताया, जिसको हम स्लीप डिसऑर्डर ब्रीदिंग भी बोलते हैं, तो जिसको हम पिकविकियन सिंड्रोम भी बोलते हैं। तो अलग अलग नाम है, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि ऐसे लोगों में उनको खुद को समझता नहीं कि मैं क्या करूं। ये बहुत सारे डॉक्टर के पास जाने का कोशिश करते हैं, लेकिन उसका हाल नहीं निकलता है। तो उसके लिए ट्रीटमेंट क्या होता है कि जैसे हम डायग्नोस करते हैं, इसके लिए दवा गोली नहीं है, इसके लिए लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन इंपॉर्टेंट है। तो खाने में आपको कंट्रोल रखना है, शक्कर तेल की चीजें नहीं खाना है आपको, हर दिन आपको 1 घंटा एक्सरसाइज करना है, और सबसे इंपॉर्टेंट इसके लिए मेडिसिन दवा नहीं है। तो इसके लिए है क्या, इसके लिए ट्रीटमेंट है एक सीपैप मशीन। नाउ सीपैप मशीन होती कैसी है? सीपैप मतलब कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर मशीन। इसमें होता ऐसा है कि हम एक मशीन देते हैं, मशीन की कॉस्ट 30 से 40 हजार के आसपास होती है, और ये कॉस्ट हमेशा के लिए आपको लाइफ लॉन्ग यूज करना है। तो ये मशीन आपके मुंह के ऊपर एक मास्क होता है, और जैसे मैंने बोला कि कंटिन्यू पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, ये कंटिन्यूअसली आपके मुंह के अंदर या सांस के नली में फोर्स से हवा डाल देता है, और फोर्स की वजह से जो सांस की नली बीच बीच में बंद हो रही थी वो ओपन रहती है। जब सांस की नली ओपन रहेगी तो आपको रात भर आपका ऑक्सीजन कम नहीं होता है, और उसके वजह से आदमी का नींद एकदम अच्छा होता है। तो संतोष जी 1 साल से मशीन यूज कर रहे हैं, सीपैप मशीन यूज कर रहे हैं। और मैं बताऊंगा आपको कि जब मेरे पास ये आए थे, हर 2 महीने के बाद एक बार आते थे। आज मैं बता रहा हूँ, आज मेरे पास 1 साल के बाद आ रहे हैं। उनका वजन भी कम हुआ है, और उन्होंने डायबिटीज की जो मेडिसिन थी वो भी बंद कर दी है। और आज हमने उनका डायबिटीज देखा तो उसमें 150 डायबिटीज है। तो एक्चुअली ये डायबिटीज से लेके नॉन डायबिटिक के लेवल में वो मशीन यूज करने की वजह से। दोस्तों, मैं बताता हूँ कि ये मशीन थोड़ी सी कंपल्सन लगती है, बुरा लगता है कि ये मशीन लगा के कैसा सुनेगा। तो हम संतोष जी से पूछेंगे कि संतोष जी, हमने आपको जब मशीन दिया तो आपको कैसा लगा? तो इनिशियली मेरे को 1-2 दिन के लिए लगने के टाइम पे अगर बच्चे लोग थे, बीवी लोग देखते थे तो उनको भी ऑड लगता था। तो इनको बोला कि ये ऑड है, किसी को लगता है, लेकिन अगर मेरे लिए अच्छा लगता है तो सबके लिए अच्छा लगे, क्योंकि फैमिली को मैं लीड करता हूँ। अगर मैं सही रहूंगा तो फैमिली को मैं लीड करूंगा। एंड इसके अलावा 1-2 दिन नेक्स्ट डे ही मेरा घर से फीडबैक भी आया कि आपको रात को पूरा दिन तक आपको स्नोरिंग नहीं आया। हाँ, ओके। एंड मेरे को भी जो कंटिन्यू जो स्लीप होती थी, जो नैप होती थी, पहला मैं हर 5 मिनट में उठ जाता था, ये होता था। इसके बाद मेरे को ऐसा लग रहा है कि मैं कंटिन्यू गहरी नींद में सो रहा हूँ, एंड सुबह उठने के बाद मेरे को फ्रेश भी लगता है। मैं आपको यही बोलना चाहता लगता है, अगर ये मैं गाँव भी लेके जाता हूँ, 1 डे ट्रिप भी रहेगा, 2 दिन हो, शादी हो, कुछ भी हो, मैं मेरा गाड़ी के साथ में इसको लेके ही चलता हूँ। गुड। तो लोग कुछ भी बोले, लेकिन मेरे को हेल्थ केयर रखना है। लेकिन सीपैप 1 साल के बाद मैं आपको बात बहुत अच्छा लगा
तो मैंने भी बहुत सारे चेक किया था, लेकिन मेरे पास भी बहुत सारे अप्रेंशन थे, कैसे यूज़ करेगा, इसका मास्क है, कैसे लगेगा, सोएगा तो किधर गिरेगा या नहीं गिरेगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं पूरा टर्न पे मैं सो भी रहूँगा तो मास्क निकलेगा नहीं है, मेरे लिए कोई हिंडरसम नहीं है उसकी। ओके, जब आप ये मशीन यूज करते हैं तो उसकी आवाज आके आपके वाइफ को तकलीफ होती है क्या उसकी? उसके नहीं, मशीन भी एकदम साइलेंट है। ओके, तो मशीन भी साइलेंट है। मशीन की कीमत कितनी है? मशीन की कीमत सर करीबन 50,000 थी उस टाइम पे, एक साल पे। 50-60 थी। ऑटोमेटिक मशीन है ये ऑटोमेटिक तो मशीन, मशीन का कुछ अपने को तकलीफ नहीं है अभी फिलहाल? कोई मेंटेनेंस नहीं है, कुछ करना नहीं है, कोई भी बोलते रहे मेडिसिन डालना पड़ता है, ये करना पड़ता है, कुछ भी नहीं करना पड़ता है। खाली इलेक्ट्रिकल सप्लाई से आपको स्टार्ट करो। तो जैसे दोस्तों मैंने बताया कि सीपैप मशीन जब हम किसी को यूज करने के लिए बोलते हैं तो बहुत लोगों के अंदर बहुत सारी इनहिबिशंस होती है। लोगों को लगता है कि क्या डॉक्टर साहब हमको मशीन लगाने के लिए बोल रहे हैं, क्या उसका क्या फायदा होगा। लेकिन आपने मेरे पास ऐसे 50 या 100 एग्जांपल्स है संतोष जैसे, कि जिन लोगों का लाइफ पूरा 360 डिग्री चेंज हुआ है। और जैसे संतोष जी को देखो आप, ये अभी एक्टिव मेंबर है, घर के अंदर एक्टिवली काम करते हैं, ऑफिस के अंदर एक्टिवली काम करते हैं। इनका डायबिटीज का जो मेडिसिन था उन्होंने खुद ने बंद कर दिया। और एक साल के बाद हम आ गए, एक साल के बाद वो संतोष जी मेरे पास आ गए कि ये बोलने के लिए कि डॉक्टर साहब मैंने सब दवा बंद कर दिया और मैं अभी अच्छा हूँ, मैं सिर्फ आपको मिलने के लिए आया हूँ कि मैं अच्छा हूँ, ये बोलने के लिए। तो मैं धन्यवाद देता हूँ संतोष जी को। और इसके बाद भी आप सीपैप मशीन कंटिन्यूस यूज करो, ये बताता हूँ। और दर्शकों को बोलता हूँ कि किसी भी डॉक्टर ने आपको सीपैप के बारे में या स्लीप स्टडी के बारे में बोला तो मैं आपको गुजारिश करूंगा कि आप वो करो, क्योंकि वो एक लाइफ का पूरा चेंजिंग मोड रहेगा अपने लिए। और नमस्कार, यदि आपके लिए कोई भी क्वेश्चंस रहेगा तो आप क्वेश्चन बॉक्स में या रिप्लाई में लिख सकते हैं, हम लोग उसका आंसर करेंगे। नमस्कार।